दोस्तों, आज हम लेके आए हैं आपके लिए EGI कफ रिलीफ हर्बल कफ सिरप। आपको हमारे हाथ में दिख रही होगी, इसका नाम है EGI कफ रिलीफ हर्बल कफ सिरप। अगर आपके गले में खराश है, गले में जलन है या गले में दर्द है या गले में सूज आ गई है, सांस रुक के आता है, फेफड़े बढ़िया काम नहीं कर रहे, मलगम वाली खांसी हो गई है या सूखी खांसी है या मलगम बाहर नहीं निकल रहा, तो गले से जुड़ी सारी समस्याओं का हल EGI कफ रिलीफ हर्बल कफ सिरप के अंदर मौजूद है। ये आपकी गले की जलन को दूर करेगी, गले में दुखन है, दर्द है, उसे खत्म करेगी, गले में सूज आ गई है, उसे खत्म करेगी, खांसी सूखी है उसे खत्म करेगी, खांसते खांसते परेशान हो गए हैं, पेट में दर्द हो गया है, सीना दुखना शुरू हो गया है, इतनी खांसी हो चुकी है आपकी, तो ये उसे खत्म करेगी। मलगम वाली खांसी है, फेफड़े दुख जाते हैं, खांसते खांसते मलगम उखलता है, तो उसे ढीला करके बाहर निकालेगी, उसके अंदर राहत दिलाएगी, सांस लेने में आपको आसानी पैदा करेगी। सांस खुल के नहीं आता, सांस लेने में आसानी पैदा करेगी, सांस खुल के आएगा, फेफड़े बढ़िया काम करने शुरू कर देंगे आपके, नजला जुकाम हो चुका है उसे भी खत्म करेगी, सर्दी जुकाम से कोई परेशानी होगी है उसे भी खत्म करेगी। इसका नाम है EGI कफ रिलीफ हर्बल कफ सिरप। यह जो है 9 चीजों से तैयार की गई है। इसके अंदर पुदीना, इसके अंदर जो है तुलसी, मुलहटी और कचकरी, इसके अंदर कपूर कचरी, इसके अंदर हनी, तकरीबन इसके अंदर 9 आइटम ऐसे हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो इसे इस्तेमाल कैसे करना है आपको? इसे जो है जो बड़ा है तो इसे दिन में 3 बार 3-3 चम्मच पानी में डाल के ले। पानी इतना गर्म करे जैसे कि चाय गर्म करते हैं, चाय पानी को उबालना है, इतना उबालना जैसे चाय चाय होती है, और घूंट घूंट करके पानी पीना है आपको। बच्चा है तो इसे जो है 1 चम्मच दे, छोटा बच्चा है तो उसे आधा चम्मच दे, घूंट घूंट करके पिलाए। और खट्टी, मीठी और तली हुई चीजों का परहेज रखना है। खट्टी चीज नहीं खानी, मीठी नहीं खानी, तली भी नहीं खानी। अगर आपको इसके बारे में कुछ और पूछना है तो हमें आप कमेंट में करके बता सकते हैं। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें।